हेलो, आपका एक बार फिर स्वागत है हमारे चैनल चीज़ी लेमन में। जब मौसम बदलता है या फिर कभी आप पोल्यूशन में जाते हैं तो उसका आपकी सेहत पर बहुत असर पड़ता है। आज जो मैं काढ़ा बनाने जा रही हूँ वो हमें अंदर से मजबूत करेगा और हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाएगा। ये हमें सर्दी, खांसी, जुकाम और कफ से भी छुटकारा दिलाएगा। आज हर तरफ कोविड-19 महामारी फैल रही है। ये महामारी की वजह से सीने में कफ भर जाता है और सांस लेने में तकलीफ होती है। ये काढ़ा हमारी सांस नली को भी खोलेगा। कभी कभी सर्दी इतनी ज़्यादा कफ गले में और छाती में भर जाता है कि उसको ठीक करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो उसको हम ठीक करने के लिए क्या करें? आपको बहुत खांसी है और ठीक ही नहीं हो रही है, बहुत दिन हो गए हैं, तो ये एक ऐसा नुस्खा है जो मैं आपको बताने वाली हूँ, जो बहुत सालों से हम लोग यूज़ कर रहे हैं और इसलिए मैंने चाहा कि मैं आपके साथ भी इसको शेयर करूँ। एक काढ़ा जैसा बनेगा और जिन चीज़ों से बनेगा वो बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएंगी। जिन ही इसको लेंगे तो एक दिन में ही आपको असर दिखेगा। ये लिक्विडी काढ़ा नहीं है, ये थिक काढ़ा है। और क्या क्या चीज़ें इसमें डलेंगी, तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने ये लिया है खसखस। खसखस को पीस लिया है जार में बारीक। और ये है मुलेठी। मुलेठी को भी पीस के इसका पाउडर ले लिया है। मुलेठी पिसा हुआ पाउडर भी मार्केट में मिलता है, वो आप ले सकते हैं और उसको छान सकते हैं। थोड़ा मोटा मिलता है बाज़ार में। आयुर्वेदिक दुकान पे आप जाओगे मुलेठी भी मिल जाएगी आपको और मुलेठी का पाउडर भी मिल जाएगा, तो उसको भी छान के ले लें। तो मैंने इसको छान के ले लिया है। ये है शहद। शहद आप अच्छे किसी ब्रांड का ले लें। और उसके बाद ये है सौंठ पाउडर, सूखा हुआ अदरक, तो सौंठ पाउडर ये है। तो ये 4 चीज़ें हमें चाहिए। साफ बर्तन ले लें सूखा हुआ, जिसमें ज़रा भी पानी ना हो, क्योंकि ये काढ़ा आपको रख के बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं इसको, तो इसलिए एकदम सूखा हुआ बर्तन होना चाहिए, उसमें ज़रा भी पानी नहीं होना चाहिए। वो ले लिया है। अब सारी चीज़ें हम बराबर मात्रा में ले लेंगे। तो मैंने अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। इस तरह से ये लिक्विडी होना चाहिए, इतना थिक काफ़ी होता है। तो इसको जब आप खाते हैं तो खाते वक्त इतना ले लें और धीरे धीरे उसको थोड़ा थोड़ा गले के नीचे उतारें, खाएं। और ये दिन में आप 3 बार ले सकते हैं, सुबह, दोपहर और रात। और इसको खाने के बाद 10-15 मिनट तक आप कुछ भी ना खाएं, ताकि वो अच्छे से असर करे आपके शरीर को। और अगर आपको कोई एलर्जी, खांसी है तो इसमें आप आंवले का पाउडर भी मिक्स कर सकते हो, अगर एलर्जी, खांसी है आपको तो। लेकिन जो बाज़ार में आंवले मिलते हैं वो वाला नहीं, आपका घर का बना हुआ अच्छा वाला आंवला होता है जो हम खाते हैं, खाने में यूज़ करते हैं, वो आंवला सूखा हुआ पाउडर अगर आपके घर पास है तो वो आपको इस्तेमाल करें, तो आपकी एलर्जी, खांसी होगी वो भी ठीक हो जाएगी। तो वो भी आप इसमें बराबर मात्रा में मिक्स कर दें। तो अब इसको हम किसी साफ बर्तन में भर के रख लेते हैं। कोई साफ कांच की बर्नी ले लें आप,
सुखा लें उसको, अच्छे से धो के साफ पोंछ के सुखा लें और फिर उसमें भर के रख दें। तो मैं इसको भर के रख लेती हूँ। तो एक साफ जार में इसको भर के रख लें, और जब भी किसी को बहुत खांसी और कफ हो रहा है तो दिन में 3 बार 1-1 चम्मच धीरे धीरे आराम से बैठ के पिला दें। तो एक ही दिन में आपकी सर्दी ठीक हो जाएगी। एक दिन में ना ठीक हो फिर तो दूसरे दिन भी आप पिला लें, लेकिन एक दिन में ठीक हो जाती है। तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।